बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे लोग ख्वाब देख लेते हैं लेकिन ख्वाबों को अमली जामा पहनाने के लिए कुछ नहीं करते। बुकलैन का काम सीख लें। ये टायर वाली बुकलैन जा रही है, एक्सीवेटर इसको इंग्लिश में बोलते हैं। बुकलैन इधर सऊदी अरब में बोला जाता है। ये वाली बुकलैन का काम सीख के आ जाएँ। 1400 रियाल से लेके 1800 रियाल तक सैलरी बेसिक आपकी लगेगी। ओवर टाइम डाल के 2500, 2700, 2200 रियाल तक एवरेज आप निकालोगे। खाना पीना रैश कंपनी की, इकामा कंपनी का। तो जब आप किसी अच्छी कंपनी में जुड़ जाते हैं, 4-5 साल लगा लेते हैं, तो आपके कंक्रीट शुदा मकान जो हैं वो यकीनी बन जाते हैं। आप लेंटर डालने के काबिल हो जाते हो। आप अपने रिश्तेदारों को बताते हो कि मैंने भी मकान पक्के डाल लिए हैं, अब मेरे कच्चे मकान नहीं रहे। वक्त ज़ाया ना करें और हुनर सीख कर आ जाएँ। बहुत ज़्यादा पैसा है, इधर आएंगे रोज़ी कमाएंगे, हालात संवर जाएंगे।